अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये है जी कल्टस 2013 मॉडल है। ये बहुत मिसिंग कर रही है, मिस फायर बहुत कर रही है और एरर भी इसमें कोई नहीं आ रहा। आरपीएम भी ये ठीक है मगर सिर्फ मिस फायरिंग कर रही है, बहुत मिस फायरिंग कर रही है। चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर अच्छी वीडियो मिलती रहे। चेक किया है, जो सिलेंडर 2 है वो मिस फायरिंग कर रहा है। ये आप देख रहे हैं 2 नंबर प्लग शॉर्ट है इसका। सारे स्पार्क प्लग बाहर निकाल लिए हैं और जो 2 नंबर सिलेंडर का स्पार्क प्लग है वो शॉर्ट है। तो पहले चेंज करते हैं स्पार्क प्लग और थ्रॉटल बॉडी भी इसकी क्लीन करते हैं। बिल्कुल चौक हुई हुई है। ये आगे जी नए स्पार्क प्लग, ये करते हैं चेंज। गाड़ी की है स्टार्ट मगर मिसिंग वहीं की वहीं है। स्पार्क प्लग भी चेंज कर दिए हैं, मिसिंग वहीं की वहीं है। इंजेक्टर चेक कर लिया है, वो भी ठीक है। पल्स भी इसमें आ रहे हैं। मसला इसके हेड के अंदर है। मैं दिखाता हूँ आपको कि इसके हेड में इसमें क्या मसला आया है। दरअसल इसका जो फॉल्ट आया है वो आया हीट अप होने की वजह से। तो जो इसका सिलेंडर 2 है उसका जो वाल है वो टूट गया है। मैं आपको दिखाऊंगा कि ये वाल क्यों टूटा है, क्या वजह हुई है। अब इसके 16 के 16 वाल चेंज करने पड़ेंगे और हेड फेस करना पड़ेगा। सारा काम इसका करना। ये आप देख रहे हैं ये टूट गया है, इसलिए ये गाड़ी मिसिंग कर रही है। तो मसला फॉल्ट इसका ये है। अब ये खरादिए के पास जाएगा, इंजीनियरिंग के पास जो ख़ास काम करते हैं, वो मुकम्मल इसका हेड फेस करेंगे, इसके वाल ग्राइंड करेंगे और नए डालेंगे। क्योंकि ये सारे के सारे चेंज करने चाहिए, एक नहीं चेंज करना चाहिए। ये इसका सिलेंडर है, 4 सिलेंडर, ये बिल्कुल ठीक है। सिर्फ और सिर्फ जो फॉल्ट है वो है इसके हेड के वाल के अंदर। ये हेड तैयार होके आ गया है, अब वाल सीलें लगा रहे हैं और इसके अंदर नए वाल फिट करेंगे और उनको जो इसके टैपट हैं उनको एडजस्ट करेंगे। हमारे जो मैकेनिक है वो अच्छा काम करते हैं। ये है जी नए वाल। अब ये उस्ताद जी फिटिंग कर रहे हैं, मुकम्मल नए सारे। ये खरादिए से ग्रैंड हो के हेड फेस हो के आ गया, बस अब इनको ये फिक्स कर रहे हैं। ये माशाल्लाह जी मुकम्मल सारे इसके वाल लग गए, हेड तैयार हो गया। अब इसकी फ़िटिंग की जाएगी और इसका जो टाइमिंग वगैरह बेल्ट वगैरह वो मुकम्मल उसको फिट सही किया जाएगा और हेड के जो काबले हैं, जो बोल्ट हैं, वो फुल टाइट किए जाएंगे। ये टाइमिंग लग गया, हेड बैठ गया। अब जो हम मैकेनिक साहब हैं वो इसके टैपेट एडजस्ट करेंगे। ये आप देख रहे हैं टैपेट गेज उन्होंने उठाई हुई है और वो इसको एडजस्ट कर रहे हैं। ये आप देख रहे हैं ताकि इसका पूरा सेटिंग हो। ये मैकेनिक को पता होता है कि कितना इसका गैप रखना है और कितनी सेटिंग करनी है। अब मैं दिखाता हूँ कि फॉल्ट क्या था। ये आप देख रहे हैं ये थर्मोस्टेट वाल्व है, ये बिल्कुल चौक हुआ बंद हुआ है। ये आप देख रहे हैं जिसकी वजह से गाड़ी हीटअप हो गई। इतनी हीटअप नहीं हुई
कि गैसकेट उड़ता, मगर ये है कि वाल डैमेज हो गया, जिसकी वजह से इंजन में मिस फायरिंग आ गई। ये अब नया आया वाल, ये इसको रिप्लेस कर देंगे। थर्मोस्टेट वाल लगा होना चाहिए इंजन के अंदर, और फैन ऑटोमेटिक होना चाहिए EFI गाड़ी का लाजमी। ये माशाल्लाह गाड़ी होगी स्टार्ट, काम सारा मुकम्मल हो गया, सब फिटिंग मुकम्मल हो गई और गाड़ी बिल्कुल मिसिंग नहीं है, बिल्कुल A1 हो गई है गाड़ी माशाल्लाह। माशाल्लाह देखिए माशाल्लाह जी, गाड़ी का जो RPM है बिल्कुल स्टेबल है, गाड़ी A1 स्टार्ट हो गई है और मिसिंग बिल्कुल नहीं है। इंजन साउंड में हो गया है, सिर्फ हेड के एक वाल जो था वो था डैमेज, जिसकी वजह से ये मसला आया सारा इनको। और थर्मोस्टेट वाल इसका था चौक, वो हो गया चेंज। आप कर लेते हैं स्कैन और चेक कर लेते हैं, वैसे एरर तो नहीं आ रहा मगर तसल्ली कर लेते हैं स्कैनिंग करके। कोई फॉल्ट नहीं है, नो DTC माशाल्लाह, कोई मसला नहीं है। अब इसके RPM चेक कर लेते हैं और टेम्परेचर चेक कर लेते हैं। RPM माशाल्लाह 1 है इसका और टेम्परेचर भी इसका ठीक है, ये आप देख रहे हैं, ज़बरदस्त बेहतरीन है। ऑल ओके हो गया सारा काम। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज 5 टाइम कैम करें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।